हेलो फ्रेंड्स, तो होता यूँ है कि शाम को ऑफिस से निकलने के बाद हमें लगती है हल्की सी भूख। तो हम कुछ खाने निकल पड़ते हैं। रास्ते में हमें फुल्की वाले भैया दिखते हैं तो हम फुल्की खाने लग जाते हैं। हमारे यहाँ तो इसे फुल्की बोलते हैं, लेकिन आप क्या क्या बोलते हैं कमेंट में बताइएगा ज़रूर। फुल्की खाकर हम निकल पड़ते हैं और रास्ते में गन्ने के जूस वाले भैया दिखते हैं तो हम जूस पीने के लिए बैठ जाते हैं। और जूस पीकर अब हम निकलेंगे घर के लिए। और फाइनली मैं घर पहुंच जाती हूँ और घर पहुंचकर मैं भूत बन जाती हूँ, क्योंकि मैं सारे बाल खोल लेती हूँ। तो बाय बाय फ्रेंड्स, कल मिलते हैं।